सभी भाइयों बहनों को स्वागत है हमारे इस YouTube चैनल पर। आप सभी भाइयों बहनों की एक बहुत बड़ी समस्या जो मुझे बार बार क्लास में पढ़ाते हुए महसूस हुई, मैं आप लोगों को कुछ बातें बता देना चाहता हूं। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को कहूँगा कि वीडियो को आप अंत तक देखेंगे, क्योंकि जनरली आपको ये लगता है कि इन बातों की कोई ज़रूरत मुझे है नहीं, तो ये वीडियो को मैं क्यों देखूं। लेकिन ज़रूरी है, समझना आपको ज़रूरी है, जानना ज़रूरी है कि सत्य कहाँ है, कहाँ से पीछे हो रहे हैं हम, क्यों हमारी सफलता जो है असफलता में बदल रही है धीरे धीरे। इन बातों को जानने के लिए आपको इस वीडियो को देखना होगा अंत तक। भाइयों, सबसे बड़ी समस्या यहाँ पे ये उठ रही है कि जो आजकल के जो स्टूडेंट्स हैं जनरली वो ये सोच ले रहे हैं, जो 10th में है, 12th में है, 11th में है, क्या है ऐसे ही हम लोग पास हो जाएंगे। ठीक है, सरकारें आपको पास कर देंगी, लेकिन मैं पूछना चाहता हूं आपसे कि जो सरकार आपको पास कर दे रही है आज, कि चलो तुम 10th पास हो गया, पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, 12th पास हो गया, पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही मगनी के मार्क्स आपको मिल जा रहा है। लेकिन मैं पूछना चाहता हूं आपसे, क्या वही सरकारें इन डॉक्यूमेंट्स को दिखाकर आपको जॉब दे देंगी? नहीं, उसके लिए आपको एग्जाम फेस करना होगा, एग्जाम में बैठना होगा और पास करना होगा, वो भी घूस घास से बचते हुए, फुर्रबारी से बचते हुए। हो सकता है कि आप एग्जाम की अच्छी तैयारी कर लें और आपके एग्जाम का क्वेश्चन ही लीक हो गया हो, आपके पास आंसर नहीं आया, आपका सारा कहानी समाप्त है। तो भाइयों, मैं इस वीडियो में कुछ इस तरह की बातें बताने वाला हूं जिससे आपके जीवन में एक ऊर्जा मिलेगी कि नहीं, हम आगे की ओर कैसे बढ़ें। सबसे पहली बात कि आप पढ़ना बिल्कुल कम न करें, पढ़ना बिल्कुल कम न करें। आप ये ना सोचे बिल्कुल नहीं कि जैसे तैसे करके हम लोग पास हो जाएंगे। भाई, तुम पास अगर कर भी लोगे तो क्या हो जाएगा? क्या तुम्हारी नौकरी लग जाएगी 12th पास कर जाने से, 10th पास कर जाने से, ग्रेजुएशन पास कर जाने से? बच्चे खुश हैं, बहुत खुश हैं, चलो कोरोना आ गया, छुट्टी रहेगा, स्कूल जाना नहीं पड़ेगा, कोचिंग जाना नहीं पड़ेगा, आराम से घर पर पड़े रहेंगे, खाएंगे पिएंगे, ऐश करेंगे, दिन भर खाली बस मोबाइल में लगे रहेंगे, ढिम ढाम पबजी खेलते रहेंगे। क्या इससे आपका जीवन चल जाएगा? जब आपका साथी ना आज के 10 साल के बाद जब वो कार से चलेगा और आप बाइक से चलेंगे ना, तो आपको बहुत बुरा लगेगा कि हमसे कमजोर लड़का था पढ़ने में, लेकिन आज वो बहुत आगे निकल गया, लेकिन हम जहां थे वहीं रह गए। क्यों? क्योंकि उसने सोचा कि नहीं, हमको पढ़ना जरूरी है। आज का जो समय आ गया है, बच्चे जो है वो पढ़ने पर फोकस कम दे रहे हैं, वो सिर्फ इधर उधर की बातें में लगे हुए रहते हैं, इसने ऐसा कर दिया, उसने वैसे कर दिया। इन चीजों से आपको क्या लेना देना है? आप सोचिए कि हमारा जीवन कैसे चलेगा, आप ये सोचिए कि हम जीवन में क्या कर पा रहे हैं, आप ये सोचिए कि हमारा जीवन क्या सरकारी नौकरी युक्त हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, क्या जीवन में हम सरकारी नौकरी ले पाएंगे या नहीं ले पाएंगे। अगर आप सोचते हैं कि बिजनेस करके भी हम जीवन यापन कर सकते हैं, तो आप गलत सोच रहे हैं। आज के डेट में हम लोग भी जब पढ़ते थे तो ये सोचते थे कि हमारे पास ज्ञान है, कैसे भी करके कुछ भी कर लेंगे। हम लोगों ने कुछ नहीं किया, सिर्फ टीचिंग करने के चक्कर में कि नहीं हम लोग पढ़ाएंगे और ऐसा पैसे भी आएंगे और बच्चों को ज्ञान भी मिलेगा और बेहतर क्वालिटी का ज्ञान मिलेगा। लेकिन नहीं, आज मुझे लग रहा है कि नहीं, हमारे माता पिता हमारे लिए बिल्कुल सही कहते थे कि नहीं, नौकरी जरूरी है और मुझे करनी चाहिए थे, लेकिन मैंने अपने ज्ञान के चक्कर में कि नहीं मैं भाई प्रयास कर सकता हूं इन चीज़ों में, टीचिंग भी एक बेहतर फील्ड है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। बिजनेस वालों की भी हालत खराब है मेरे प्यारे भाइयों बहनों। तो मैं आपसे निवेदन करूंगा कि नौकरी तो आपको लेना ही है, आप जैसे भी हो सके, चाहे जैसे हो सके, इसके लिए दिन रात मेहनत क्यों ना करना पड़े, हम लोगों को नौकरी लेना है और उससे हम बिना लिए हुए रुकेंगे ही नहीं। बहुत से लोग एक कहकर पल्ला झाड़ देते हैं कि हम गरीब हैं, हमसे ये नहीं हो सकता है, वो नहीं हो सकता है। गलत गलत बोल रहे हैं आप चाहेंगे तो सब कुछ संभव है और वो हो सकता है। शिक्षक चाहे तो कुछ भी संभव है, हो सकता है। बस आप में एक जुनून होना चाहिए आपके अंदर कि मुझे पढ़ना है। ये कहकर नहीं कि समस्या है, हमारे पास ये है वो है, करने से कुछ नहीं होगा। आपको पढ़ना होगा, बेहतर करना होगा। अगर आप इस चक्कर में है कि सरकार आपके लिए वो करेगी, कुछ नहीं करेगी। जनरली बच्चे लोग जो है, स्टूडेंट लोग जो है, टीचर्स को ये कह देते हैं कि आप फलना टीचर इतना रुपए लेता है, लूट रहा है, कोचिंग खोल रहे हैं, लूट रहा है। मैं बताना चाहता हूं कि लुटेरा कौन है, आपको कौन लूट रहा है आपको पता नहीं है। शायद आप कहां लुटे जा रहे हैं, आप कहां बर्बाद हो रहे हैं।
अरे हम लोगों की तो कोई जरूरत ही नहीं पड़ती अगर सिस्टम सही होता, कोई जरूरत नहीं पड़ती हम लोगों की। आप एक चॉकलेट खरीदते हैं तो सरकार को टैक्स देते हैं, गाड़ी खरीदने से पहले ही आप रोड टैक्स दे देते हैं। क्या आपको अच्छी सड़क मिल रही है? आप जमीन लिखवाते हैं फिर भी सरकार को टैक्स देते हैं। हर चीज खरीद रहे हैं आप, सुई से लेकर जहाज तक, तो सरकार को आप टैक्स दे रहे हैं। इनकम टैक्स तो लोग भरते ही भरते हैं। इन टैक्स का पैसे हम क्यों देते हैं? हम पैसे देते हैं ताकि हमें एक अच्छा हॉस्पिटल मिल सके, एक अच्छा विद्यालय स्कूल मिल सके, हमारा जीवन एक सुलभ हो जाए, अधिक समस्याओं का सामना न करना पड़े। इसलिए सरकारों को टैक्स देता है, सरकार हमें व्यवस्था दे सके। लेकिन आपको कुछ नहीं मिल रहा है और आप टैक्स देते हैं। आपको जरूर लग रहा है कि हम इनकम टैक्स नहीं भर रहे हैं तो टैक्स नहीं दे रहे हैं। हर एक सामान खरीद रहे हैं तो आप कुछ ना कुछ टैक्स दे रहे हैं सरकार को, लेकिन आप उसके बदले आपको मिल क्या रहा है? क्या आप सरकारी स्कूल में पढ़ पा रहे हैं? क्या आप अच्छी सड़कों पर चल पा रहे हैं? क्या आप अच्छे अस्पताल में अपना इलाज करवा पा रहे हैं? अगर ऐसा है तो हम लोगों की कोई जरूरत नहीं है, और ऐसा नहीं है तो आप लूटे जा रहे हैं, आप वहां लूटे जा रहे हैं। अरे हम शिक्षक तो कम से कम 200-300 रुपये महीना लेकर आप लोगों को एक बेहतर भविष्य का निर्माण करते हैं, वो भी कंपटीशन की दुनिया में आकर कि नहीं फलान टीचर के पास नहीं पढ़ो, उनके पास पढ़ो, वो बेहतर पढ़ाते हैं। आप बेहतर नहीं पढ़ाएगा तो बच्चा किसी और के पास चला जाएगा। वो उस कंपटीशन में हम लोग बच्चों को पढ़ाते हैं और बेहतर देने का प्रयास करते हैं कि नहीं अधिक से अधिक हमारे यहां से रिजल्ट हो। पूरा दिन रात एक करते हैं बच्चों के रिजल्ट के लिए, परेशान रहते हैं। कौन सरकारी शिक्षक परेशान है? क्या उस स्कूल में बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं? कौन सा सरकारी शिक्षक ऑनलाइन पढ़ा रहा है? क्या उसके स्कूल में बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं? सिर्फ डिग्री लेने का एक साधन बन के रह गया है आज के डेट में। एक समय था कि सरकारी स्कूल की व्यवस्थाएं बहुत सुंदर थी, हमारे पापा लोग वहीं से पढ़े, हम भी वहीं पढ़े, लेकिन व्यवस्थाएं धीरे धीरे इतने निम्न स्तर की हो गई है कि लोग सिर्फ एडमिशन कराते हैं सरकारी स्कूल्स में और सिर्फ डिग्री लेते हैं और कुछ नहीं। हम लोग तो सिर्फ लुटेरा हैं, लूटते हैं बच्चों से और कुछ नहीं करते हैं। मैं पूछना चाहता हूं, ऐसा कौन सा कॉलेज, ऐसा कौन सा विद्यालय है जहां कंपटीशन की तैयारी होती है, ग्रुप डी की तैयारी होती है, रेलवे की तैयारी होती है, बैंकिंग की तैयारी होती है, यूपीएससी की तैयारी होती है, आईआईटी की तैयारी होती है, मेडिकल की तैयारी होती है। सारे कोचिंग संस्थान में ही तैयारी कराए जाते हैं, लेकिन लूटते हैं हम लोग, लूटते हैं। 200-300 रुपये महीने लेकर लूट रहे हैं हम लोग। बच्चों को लुटेरा कहा जाता है, बच्चों से अगर पैसा मांग दिया जाए तो। लूटे आप यहां नहीं जा रहे हैं, लूटे आप कहीं और जा रहे हैं, लेकिन आपको समझ में अभी नहीं आया है, बाद में समझ में आएगा, लेकिन आप कुछ नहीं कर पाएंगे आप। मैं चाहता हूं कि इन समस्याओं का सामना अगर आपको नहीं करना है, आप चाहते हैं कि हमारा एक भविष्य बेहतर सुंदर भविष्य हो, तो आपको पढ़ना होगा। आप पढ़ लिख कर ही कुछ कर सकते हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा था कि कलम की ताकत को कोई रोक नहीं सकता है। आपके अपने कलम की ताकत को स्ट्रांग करना होगा, मजबूत करना होगा, चाहे जैसे हो सके। सिस्टम में कमियां हैं, उन कमियों को, सबके पास वही चीज है, उन कमियों से गुजरते हुए आपको बेहतर करना, अपना भविष्य बेहतर बनाना है। वरना अगर अपना जीवन किसी और पर थोपते रह जाएंगे आप, क्या है मेरे पास कोरोना हो गया था तो हम लोग पढ़ नहीं पाए, मेरा जीवन बर्बाद हो गया, इससे क्या हो जाएगा? आने वाले 5 सालों के बाद जब आप कंपटीशन का एग्जाम दीजिएगा, उसमें जो अपना डॉक्यूमेंट्स लगाइएगा, आपका मार्क्स कम रहेगा, आपको हटा दिया जाएगा वहां से। और जब हटा दिया जाएगा तो क्या उस पर लिखिएगा कि कोरोना हो गया था, कोरोना लॉकडाउन था, हम लोग पढ़ नहीं पाए थे, स्कूल नहीं गए थे, कॉलेज बंद था? क्या कह पाएंगे आप? क्या उसमें भरने के लिए ऑप्शन रहेगा कि कोरोना पीड़ित थे आप? सरकार आपको ऐसे ही नौकरी दे देगी? है पॉसिबल? नहीं पॉसिबल है। तो सिर्फ और सिर्फ आपके पास एक ही उपाय है, पढ़ना। और आप पढ़िए मन से। जो बच्चे ये सोच रहे हैं कि कोरोना है तो सरकारें पास कर देंगी, मैं मानता हूं कि ऐसा हो सकता है, लेकिन क्या वो सरकारें जो पास करेंगी, क्या आपको नौकरियां दे देंगी? क्या आपके परिवार को खाने के लिए वो पैसे देंगी? नहीं। 2-4 चंद सालों की बात है। 1 साल सरकार दे देगी, 2 साल दे देगी, फिर सरकार के पास भी नहीं रहेगा, जो रहेगा आपके पास रहेगा। तो मैं चाहूंगा कि आप अच्छे ढंग से अध्ययन करें, इतना पढ़ लें कि आपको नौकरी की जरूरत न पड़े, बल्कि नौकरी को आपकी जरूरत पड़े।
नौकरी खोजता हुआ आपके पास आए। आपके पास इतना टैलेंट होना चाहिए, हम जिस एग्जाम को दे वो हमारा एग्जाम बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। इस हिसाब से हम लोग अध्ययन करें। लेकिन आज के इस दौर में बच्चे लोगों का जो मनोबल है वो बिल्कुल टूट गया है। कंपटीशन के बच्चे बोलते हैं कि सर क्यों पढ़े सर एग्जाम होता ही नहीं है, पढ़ लिए तैयारी कर रहे हैं, एग्जाम हो गया तो रिजल्ट नहीं आया, रिजल्ट हो गया तो ज्वाइन नहीं करा रहा है। ये भी समस्याएं हैं और इन समस्याओं से लड़ना होगा आप लोगों को। आप भारत छोड़ नहीं सकते हैं, आप भारत में हैं और छोड़ नहीं सकते हैं। इन समस्याओं का सामना करते हुए आपको आगे बढ़ना है और ये सबके लिए समस्या है और इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही उपाय है, पढ़ना। आप जी भर के दिल से अध्ययन कीजिए, जी भर के दिल से अध्ययन कीजिए। आज इस समय में, इस महामारी के समय में इतनी समस्याएं हैं कि मत कहिए। मैं पिछले साल मैं अपनी कहानी कर देता हूं। मैं पूरा पिछले साल मार्च से लेकर अक्टूबर तक से अगस्त सितंबर तक मैंने यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाया था बच्चों को, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाया था बिल्कुल यूट्यूब पर। मैंने बच्चों को कहा कि भाई 5, 6, 7 महीने हो गए, हम लोग के पास ही कुछ पैसे नहीं हैं, आप 5-5 रुपये ही अगर दे दें तो हमारे लिए बहुत कुछ हो जाएगा। लेकिन एक बच्चे ने 1 रुपया भी नहीं दिया। लेकिन हम लोग लुटेरा हैं, लूटते हैं बच्चों से। क्या सरकार हम लोगों के लिए कुछ व्यवस्थाएं कर रही है? क्या सरकार स्कूल वालों की गाड़ियों की EMI माफ करवा दे रही है? कुछ नहीं, सिर्फ और सिर्फ सब अपने काम में लगे हुए हैं। इसलिए मैं आपको कहूंगा कि आप भी अपने काम में लगिए, जहां से हो सके, जैसे हो सके आप पढ़ाई कीजिए। अगर आप पढ़ाई नहीं करेंगे तो आप निश्चित ही बर्बाद हो जाएंगे, निश्चित ही बर्बाद हो जाएंगे भाइयों। तो भाई मैं आप लोगों से निवेदन करूंगा कि आपके पास पढ़ाई के अलावा कोई विकल्प नहीं है और आप पढ़िए। मैं चाहता हूं कि आप लोग का रिजल्ट इतना सुंदर हो कि आपका जीवन जो है बिल्कुल सुंदर बन जाए। ऐसा न हो कि पढ़ने के बाद भी आपको पश्चाताप हो कि हम पढ़ लेके कुछ नहीं कर पाए। आपको बेहतर पढ़ना होगा, इस कंपटीशन की दुनिया में बेहतर पढ़ना होगा, बेहतर करना होगा आप लोगों को। तो मैं चाहूंगा कि आप लोग एक अध्ययन करें, इस विचार से करें कि हमारे माता पिता ने जितना भी हमें कष्ट करके पढ़ाया है उन लोगों को हम बुढ़ापे में बहुत आराम दे सकें। ऐसा न हो कि ये कष्ट आपको भी देखना पड़े। मैं भगवान से विनती करूंगा कि किसी को भी दुनिया में कष्ट का सामना न करना पड़े, किसी को भी। आप इस विचारधारा को लेकर चलें, आप एक उतने ऊंचे स्थान पर पहुंच जाएं कि आप लोगों का जीवन बिल्कुल सरल और एकदम बिल्कुल सुलभ हो जाए। किसी भी समस्या का सामना करने के पास आपके पास क्षमता हो, शक्ति हो, और वो तभी हो सकता है जो आप अच्छे ज्ञानी रहेंगे, आपके पास एक अच्छी जॉब रहेगी। और ये कहकर टाल देना कि हम कोरोना में हैं या ऐसा नहीं हो सकता है, ये बिल्कुल गलत है, ये बिल्कुल गलत है। ठीक है ना? लॉकडाउन के नाम पर पता है आप लोगों को, बाजारों में जो सामान 15 रुपये में मिलती थी वो 20 रुपये में बेची जा रही हैं, सिर्फ और सिर्फ लॉकडाउन के नाम पर। क्या टीचर्स लोग भी ऐसा कर सकते हैं कि नहीं भाई लॉकडाउन लग गया, हम जो पढ़ाते थे 200 रुपये महीना में, हम पढ़ाएंगे 500 रुपये महीना में? 200 रुपये महीने पर तो लुटेरा कह देता है बच्चा लोग कि लुटेरा है, टीचर्स लोग लूटता है बच्चों को। अरे लुटा तो कहीं और गए आप, जहां आपका अधिकार होना चाहिए तो वहां कोई अधिकार ही नहीं है आपका। आप लुटे जाते हैं मेडिकल स्टोर्स में, जहां 25 रुपए की दवाइयां आपको 100 रुपए में दी जाती हैं और आप देते हैं खुशीपूर्वक क्योंकि आपके पास मजबूरी है। वहां लुटे जा रहे हैं आप। तो अपने आप को इतना ताकतवर कर लीजिए कि आपको कोई लूट ना सके। अपने आप को इतना बेहतर बना लीजिए कि जब आपकी आवाज निकले तो सामने वाला सुनने के लिए मजबूर हो जाए कि नहीं ये क्या बोल गया व्यक्ति। अपने आप को उतना ताकतवर बनाइए आप, और वो एक ही चीज से संभव है और वो पढ़ाई है मेरे भाइयों बहनों। तो मैं आप लोगों से निवेदन करूंगा कि इस वीडियो को आप अपने सभी भाइयों बहनों तक कम से कम पहुंचाएं, शेयर करें बिल्कुल, अगर अच्छा लगा हो तो, नहीं तो कोई जरूरत नहीं है बिल्कुल। और आप लोग अपने मुकाम से पहले बिल्कुल ना रुकें, मैं यही कहूंगा। धन्यवाद।